अरे बाप रे बाप, पापा मम्मी ने तो आपको छोटे जूते लाने के लिए बोला था और आप तो कितने बड़े जूते उठा लाए। अब तो मम्मी आपको मार मार के हलवा बना देगी। अरे चिंकी बेटी, तुम चिंता मत करो, तेरी मम्मी मुझे कुछ नहीं करेगी, क्योंकि चिंकी बेटी कल मेरा दोस्त जंगल में हल्का होने गया था और डरावने भूत ने मेरे दोस्त को पकड़ लिया। इसीलिए मैं जूते और कपड़े पहनकर अपने दोस्त को बचाने जाऊंगा। अरे प्लीज पापा, आप अपने दोस्त को बचाने मत जाओ, नहीं तो डरावना भूत आपको भी पकड़ लेगा और आपकी जंगल में ही पोटी निकाल देगा। अरे नहीं चिंकी बेटी, भूत मेरी पोटी नहीं निकालेगा, इसीलिए तो मैंने लोहे के कपड़े पहने हैं। आज तो मैं भूत का हलवा बना कर आऊंगा। अगर चिंकी बेटी ये बच्चे लाइक कर देंगे तो मुझ में शक्ति आ जाएगी और मैं उस भूत की जंगल में ही पोटी निकाल दूंगा।